Assalamu alaikum students. Today I am going to tell you about IEEE standard of floating point numbers. There are two types of IEEE standards, single precision standard and the second one is double precision standard. We can represent floating point number in a two ways, single precision and then other ways double precision. IEEE standard 754 floating point is the most common representation today for real number on computers, including Intel based PCs, Macs, many more, also including most Unix platforms. So in this tutorial, I'll guide you how you can represent decimal number into an equivalent double precision floating point number. In the last tutorial, we have successfully covered single precision floating point number representation. In this tutorial, I'll teach you how you can represent decimal number into a double precision floating point. First of all, you have to consider this chart. Double precision floating point number same as the single precision floating point number. In single precision floating point number, we have three chunks, sine, exponent, mantissa. In double precision, we have also three chunks, sine, exponent, mantissa. But each chunk contains different bits. Instead of the sine bit is same as the single precision. Sine bit contain only one bit in term of positive or in term of negative. Here it's mentioned one bit, you can write here 0 indicate positive. If you write here 1 indicate negative. But here exponent contain in double precision 11 bits, but in the single precision exponent contain 8 bits. Mantissa contain in double precision 52 bits, but in the single precision, mantissa contain 23 bits. I hope you got this point. That's mean 52 plus 11 equal to 63. I'm writing here 52 plus 11 equal to 63. 11 to 52, that's mean your data start from 0 to 63. Yeah, you can start from this 0 to 63. And then one is your single bit. That's when total bits are 64. You can add them. 1 plus 11 plus 52 equal to 64. But in the single precision, we have 32 count. But in the double precision, we have a count of total floating point is 64 bits. In term of 64 bits. I hope the point aap logo ki clear ho gaya hoga. Ab hum next. सिनेरियो की तरफ आते हैं कि सिनेरियो क्या है. आई ऑलरेडी राइट हियर कि टोटल 64 बिट्स बनेंगी आपकी डबल प्रेसिशन में. ओके, तो हमारे पास यहाँ पे कुछ फ्लोटिंग कुछ डेसिमल नंबर है, हमें कन्वर्ट करने हैं डबल प्रेसिशन फ्लोटिंग पॉइंट में. फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है. तो स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट वाला हम कन्वर्ट करते हैं किसमें, फ्लोटिंग पॉइंट डबल प्रेसिशन फ्लोटिंग पॉइंट नंबर में. तो सबसे पहले तो आपने इस क्वेश्चन को करेक्ट करना है. 10 टू द पावर 3 है, दैट्स मीन 10 टू द पावर 3. तो आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, अगर आपने इसकी साइन बिट कैलकुलेट करनी है. फर्स्ट ऑफ ऑल तो साइन बिट आप बड़ी ब्यूटी के साथ लिख सकते हैं कि साइन बिट क्या है इसकी, क्योंकि क्वेश्चन में ही सिनेरियो में ही मेंशन है पॉजिटिव डेसिमल नंबर. हियर यू कैन सी पॉजिटिव डेसिमल नंबर, दैट्स मीन आपकी साइन बिट तो आ गई है क्या 0. तो आपकी साइन बिट तो यहाँ पे हो गई है सेट 0, क्योंकि पॉजिटिव डेसिमल नंबर की बात हो रही है. अब कैलकुलेट करते हैं एक्सपोनेंट. तो एक्सपोनेंट कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना होगा, इसकी एक्सपोनेंट को खत्म करना होगा, एक्सपोनेंशियल को. तो लेट्स स्टार्ट. नाउ वी आर कैलकुलेटिंग एक्सपोनेंट. तो 6.67 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 3 को, इसका मतलब क्या है, 6.67 मल्टीप्लाई बाय 1000, क्योंकि 3 है, 10 की पावर 3 है एक्सपोनेंशियल, तो आप यहां पे 1000 लिख सकते हैं. और जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, 6670. तो ये आपका बन गया क्या, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन किसकी, इसकी. आई होप ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा. आगे देखते हैं. अब आपने क्या करना है, 6670 का लेना है
LCM, because आपने 6670 को कन्वर्ट करना है बाइनरी में. जब आप बाइनरी में इसको कन्वर्ट कर देंगे, उसके बाद आपने एक्सपोनेंट निकालना है, एक्सपोनेंट को आपने ऐड करना है, फिर यूनिक आइडेंटिफिकेशन की जो फ्लोटिंग डबल प्रिसिशन फ्लोटिंग पॉइंट की जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन है आपने उसके साथ उसको ऐड करना है, जैसा कि हमने सिंगल प्रिसिशन में अटेम्प्ट किया था. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट, वी हैव टू कन्वर्ट दिस डेसिमल नंबर 6670 इन बाइनरी फॉर्मेट. तो कैलकुलेट कर लेते हैं, यहाँ पे 6670 को कैलकुलेट कर लेते हैं ट्रेडिशनल तरीके से. एलसीएम ले लेते हैं इसका, 236, 236, 236, देन 2510 एंड देन आपका जीरो रिमाइंडर आ गया, 2167, देन 1 2816 236 236, ये आपका आ गया 1248, देन अगेन आप यहां से ले लें 2126 और आपका रिमाइंडर आ गया 1. इस तरीके से आप पूरा कैलकुलेट कर लें. अगेन मैं यहां पे कंटिन्यू कर रही हूं इसको, ये आ गया आपका 1074, इसका रिमाइंडर 0, देन अगेन 2510, 2240, 2260. ये आपका आ गया 1. देन अगेन 2360 और ये आ गया 212. तो आप लिखते कैसे हैं, आप स्टार्ट करते हैं राइट करना बाइनरी को यहाँ से और फिर आप जाते हैं लो से हाई तक. तो हमारे पास बाइनरी क्या निकली इस वाली ट्रम की, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ क्या निकली हमारे पास लास्ट से स्टार्ट. मैंने यहाँ से लिखना स्टार्ट कर रही हूँ, आपके पास आया 1110, 0 आया, फिर 1 आया और आपके पास फिर 0 आया 5 टाइम, फिर 111 आया आपके पास और फिर आया आपके पास 0. अब इसको हम एक्सपोनेंट की फॉर्म में लिख लेते हैं. एक्सपोनेंट की फॉर्म में कैसे लिखते हैं, आप काउंट कर सकते हैं कितने हैं. तो 1 पॉइंट लगाया मैंने, काउंट किया यहाँ पे 1 0 1 1 2 3 4 5 1 1 0, तो ये आपके कितने हैं, आपके हैं एक्चुअली ये 2 to the power 12 बन गए आपके, क्योंकि जितना काउंट है कितने का काउंट है, ये आपका 12 का काउंट है. ठीक है, तो आपके को ये बाइनरी मिली, उस बाइनरी को आपने एक्सपोनेंट की फॉर्म में लिखा पहला स्टेप, दूसरा स्टेप एक्सपोनेंट की फॉर्म में लिखा आपने. अब ठीक है, एक्सपोनेंशियल की फॉर्म में लिखा, अब आपने कैलकुलेट करना है एक्सपोनेंट. तो एक्सपोनेंट कैलकुलेट कैसे करते हैं, हम 12 को ऐड करते हैं डबल प्रिसिशन की यूनिक आइडेंटिटी के साथ, बाइस्ट के साथ इसके. ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि प्रीवियस हमारे ट्यूटोरियल में सिंगल प्रिसिशन फ्लोटिंग पॉइंट की यूनिक आइडेंटिटी जो होती है वो हमारे पास थी 127, जबकि डबल प्रिसिशन में जो हमारे पास यूनिक आइडेंटिटी होती है होगी 1023. ठीक है, तो 1023 के साथ हमने क्या ऐड कर देना है, जो भी आपका यहाँ पे एक्सपोनेंशियल बनेगा 12. तो जब आप इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 1035. अब 1035 जो हमारे पास ये कैलकुलेट हुआ है, अब आपने इसको क्या करना है, आपने इसको अगेन कन्वर्ट करना है बाइनरी में. बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद जो भी इसकी बाइनरी आएगी वो आपकी बन जाएगी क्या, एक्सपोनेंट. तो कर लेते हैं इसको कन्वर्ट बाइनरी में यहाँ पर 1035 को. तो 1035 को जब आप बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो लेट्स सी इसका क्या बाइनरी फॉर्मेट बनता है. ये आपका 7 है. ये जो है आपका, ये आपका है 7. ठीक है, तो ये आपका है 7. अगेन देखते हैं 2 to the 4, ओके स्टूडेंट. तो ये हमने कैलकुलेट कर लिया है क्या 1035 का बाइनरी. आपको पता है हम कहाँ से लिखते हैं, हम लास्ट से लिखना शुरू करते हैं और फिर हम ऊपर तक जाते हैं लो से हाई की तरफ. तो हमारा बाइनरी क्या निकला, यहाँ से स्टार्ट करते हैं लिखना, हमारा लिखना 100. उसके बाद हमारे पास कितने जीरो हैं, 100 के बाद हमारे पास है, या स्टार्टिंग से लिख लें कोई ऐसा मसला नहीं है. उसके बाद हमारे पास 4 0 हैं, 1 2 3 4, फिर हमारे पास क्या है 1 और फिर 0 फिर 111. तो हमारा निकल गया बाइनरी किसका, 1035 का. अब हम देखते हैं कि ये हमारी निकल गया एक्सपोनेंट. तो यह आपका क्या आ गया, फाइनल एक्सपोनेंट आ गया ये आपका.
तो ये आपका आ गया फाइनल एक्सपोनेंट. तो आई एम राइटिंग हियर, हमारा फाइनल एक्सपोनेंट क्या आया, ये आया. ठीक है, तो ये आपका निकल गया फाइनल एक्सपोनेंट. क्या निकला आपका फाइनल एक्सपोनेंट, आपका आया फाइनल एक्सपोनेंट 100, फिर 1, 2, 3, 4, 0 थे, 10 फिर आ गया 1. तो आपने निकाल लिया एक्सपोनेंट, आपका बिट निकल चुकी है, आपका एक्सपोनेंट निकल चुका है. अब रहा हमारा लास्ट मैंटिसा. ठीक है, अब हमने क्या कैलकुलेट करना है, मैंटिसा, मैंटिसा को फिल करना है. तो उसको अब देखते हैं किस तरीके से होगा. यहाँ पे देखते हैं, ये आपका आ गया बेट 0, यहाँ आपका आ गया एक्सपोनेंट, यहाँ आपका आ गया क्या, एक्सपोनेंट आ गया यहाँ पे आपका, और यहाँ आपने क्या लिखना है, मैंटिसा. ठीक है, तो ये आपका आ गया 0, यहाँ आपका क्या आया 100, और क्या आया आपका, आपका आया यहाँ पर 4 times 0 आया, फिर 1011. तो ये आ गया आपका साइन, ये कैलकुलेट हो गया आपका मैंटिसा. तो मैंटिसा की लेंथ कितनी है आपकी, आपको पता है मैंटिसा की जो लेंथ है आपकी कितनी बिट्स की है, आपकी मैंटिसा की लेंथ 11 बिट्स की है. अगर आपकी एक बिट्स आपकी कम है तो आप एक बिट को ऐड कर सकते हैं इसके अंदर. ठीक है, अगर आपकी एक बिट कम है तो आप अपनी एक बिट को इसके अंदर ऐड कर सकते हैं बिट्स को फुलफिल करने के लिए. तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है क्या 1101, आप चाहें तो यहाँ पे 0 ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कम भी ऐड करते हैं तब भी ठीक है, लेकिन आप लिखते हैं तो तब भी सही है कि आपकी यहाँ पे अगर 11 बिट्स पूरी नहीं हो रही है तो आप एक ऐड करके, ठीक है, आप अपनी 11 मोस्ट सिग्निफिकेंट की तरफ आप एक बिट ऐड करके आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं. फिलहाल काउंट कर लेते हैं हमारी 11 बिट्स पूरी हो रही है या नहीं, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे आपकी 11 बिट्स होंगी, यहाँ 52 और यहाँ आपकी 1 बिट्स होंगी, टोटल बनेंगी आपकी 64 बिट्स. तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, यहाँ तो हमारी 11 बिट्स पूरी हो रही है, तो यहाँ पे 0 ऐड करने की हमें नीड नहीं है. अब आपको मैंने बताया था कि आपने मैंटिसा के कॉलम में क्या लिखना है, आपने मैंटिसा के कॉलम में क्या लिखना है, जो आपकी एक्चुअल वैल्यू आई है आपके 6.67 को कन्वर्ट करके. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिएगा प्लीज, आपके 6.67 का जो आपका बाइनरी फॉर्मेट आया था 6.67 के, जब आपने कन्वर्ट किया था 6670 में और आपने बाइनरी निकाली थी, तो आपका बाइनरी फॉर्मेट क्या आया था, डेसिमल में आपका ये आया था. तो आपने क्या करना है, आपने पॉइंट के इस तरफ वाले सारे डिजिट लिख लेने हैं, पॉइंट के इस तरफ वाले, लाइक आपका क्या है 101 है, आपका क्या है 101 है, फिर आपका क्या है ये 0 से आपके 5 times 11, और फिर क्या है आपका इस तरीके से है, तो यहाँ पे आपका क्या है, ये जो आपका फॉर्मेट आया है ये वाला आपका, ये क्या है एक्सपोनेंट है, ठीक, सॉरी मैंटिसा है आपका. तो ये आप लिख लेते हैं, हम ये जो आपकी वैल्यूज आई है ये तो आपका एक्सपोनेंट निकल गया, हम मैंटिसा लिखने की तैयारी कर रहे हैं. तो ये जो आपकी ये वाली वैल्यूज है पॉइंट के, ये आपका 1 और 1 है, ठीक है, ये जो आपकी वैल्यूज है यहाँ पर, ये ऐड करके और आपकी जितनी वैल्यूज कम पड़ेंगी 52 बिट्स को पूरा करने में आपके क्या लग जाएंगे, 0 लग जाएंगे. तो देखिएगा ये जो वैल्यूज है मैं यहाँ पे इन वैल्यूज को लिखने जा रही हूँ, यानी कि मेरे पास क्या वैल्यूज थी वहां पर, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ मैंटिसा के कॉलम में मुझे चाहिए, मैंने लिखा 1010, उसके बाद 4 times 0, देन 1111. तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको कॉपी कर दिया है, जो कि वैल्यूज कहाँ लिखी हुई थी, यहाँ पे लिखी हुई थी. अब आपकी यहाँ पे जो वैल्यूज हो गई है, जितनी भी वैल्यूज हैं आपकी, अब आपने देखना है कि यहाँ पे आपने 52 को कम्प्लीट करने में कितनी और आपने बिट्स को यहाँ पे ऐड करना है. यहाँ पे चेक कर लेते हैं कितनी बिट्स हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 बिट्स हैं, यानी कि आपने इसमें कितनी बिट्स और ऐड करनी है कि आपका क्या बन जाए, आपकी 52 बिट्स कंप्लीट हो जाए. आई थिंक आपको 40 बिट्स और ऐड करनी होंगी ताकि आपकी 50, यानी कि आपके कितने दफा 0 लगेंगे यहाँ पे, 40 टाइम आपके 0 लगेंगे यहाँ पे. ठीक है, आई होप आपको ये कन्वर्ट करना आ गया है डबल प्रिसीजन में. तो ये आपकी प्रेजेंटेशन जो कम्प्लीट मैंने बनाई है, या जो आपकी प्रेजेंटेशन है ये वाली और ये वाली, ये किसकी है, डबल प्रिसीजन फ्लोटिंग पॉइंट. तो ये आपके पास डेसिमल वैल्यू थी, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपका पास डेसिमल वैल्यू थी, आपने इसको कन्वर्ट कर दिया डबल प्रेसिशन फ्लोटिंग पॉइंट नंबर में. और ये जो आपका ये डिजिट है 1023, इससे कंफ्यूज नहीं होइएगा, इसका मतलब है ये आपकी यूनिक रिप्रेजेंटेशन है डबल प्रेसिशन की. ठीक है, अब ये कैलकुलेट कैसे करते हैं, दिस इज समथिंग एल्स, इसको कैलकुलेट करने की भी कुछ स्ट्रेटेजीज हैं, कुछ फॉर्मूलेस हैं. थैंक यू.